अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज जो मैं आपके सामने मॉडल की जो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ वो मॉडल है हवावे का मॉडल है मेट 8 नेक्स्ट L29। तो आज मैं इसका जो है आपको चार्जिंग बेस जो है इसे रिप्लेस करने के बारे आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले जो है हमने इसके दो पेज हैं, हमें इनको ओपन कर लेना है। तो उसके बाद जो है आपने इसकी जो नीचे वाली साइड है यहाँ से इसे इस स्केल के साथ जो है मूव कर लेना। तो ये ओपन हो गया। तो आपने इसकी जो फिंगर स्कैनर है इसकी स्ट्रिप जो है आपने इसे आराम से उतार लेना है। इसकी जो बैक है ये ज़्यादा कर लेनी है और फिर उसके बाद जो है इसके नीचे दो पेच है जो हमने ओपन कर लिए हैं। तो वीडियो को स्टिल करके तो ये पूरी स्टेप है, अपनी स्टेप को आराम से बाहर निकाल लेना है। कोशिश करें हो सके तो इसकी बैटरी जो है आप उसे रिमूव कर लें पहले। तो अगर ना भी करें तो कोई बात नहीं, लेकिन कर ले तो बेहतर है। ये अपनी स्टेप जो है इसकी ये भी चेंज कर सकते हैं और इसकी जो चार्जिंग पोर्ट है इसको भी नया लगा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको जो है उतारते हैं। तो ये हमने इसकी जो है चार्जिंग पोर्ट इसे उतार लिया। अभी हम इस पर नई जो चार्जिंग पोर्ट है इसे ज्वाइन करेंगे। हमने इसी तरह की जो बेस है इसे लेना है। उसके बाद इस पर जो है ये हमने इसकी जो बेस है इसे फिट कर लिया। तो ये इसकी पहले वाली बेस है, ये वो है। तो उसके बाद जो है इसको इसी तरह से फिट करेंगे। तो ये हमने इसे जो है यहाँ पे लगा लेना और उसके बाद जो है हमने इसकी जो बैटरी की स्ट्रिप से इसके साथ ज्वाइन कर लेना। ये इसकी एंटीना की बैंड पतरी है, आपने जो है इसको लगा लेना। और उसके बाद जो है तो उसके बाद अभी हमने इसको जो है यहाँ पे लगा लेना है। इसके लॉक बने हुए हैं, हमने इस पतरी को जो है लाखों में उठा लेना है। उसके बाद जो है एक पेज है यहाँ पे, तो हमने इसे लगा लेना है जहाँ से हमने ओपन किया था। तो उसके बाद जो है अभी हमने पेज के ऊपर दो पेज हैं, तो हमने इन दोनों को लगा लेना है। ये हमने लगा लिया और अभी जो है हम दूसरा जो पेज है हमको जो है उसको लगाएंगे यहाँ पे। ये हमने इसका जो दूसरा पेज है हमने इसे फिट कर लिया और फिर इसके बाद हमने जो है इसकी इस स्ट्रिप के साथ ही पेच ऐसे लगा लेना है।
तो हमने ये जो पेज है इनको लगा लेना है और उसके बाद इसकी फिंगर स्ट्रिप है आपने इसे लगा लेना है इसकी सही जगह पे। तो दोस्तों इसकी ऊपर वाली जो साइड है पहले आपने इसे बंद करना है, फिर वॉल्यूम ऑन ऑफ और वॉल्यूम स्ट्रिप को साइड से आपने इसे बिठा लेना है और उसके बाद जो है फ़ोन को जो है आपने इसकी जो साइडें हैं बिल्कुल सही बिठा लेनी है ताकि तो अभी हम इस फ़ोन को जो है हमने बंद कर लिए। अभी इसे की जो चार्जिंग है हम उसको चेक करेंगे। तो जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों अभी हम इसे जो है चार्ज लगा के चेक करेंगे। तो आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो फ़ोन है सुभान, तो आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो प्रोसेस है वो अल्हम्दुलिल्लाह